अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका मनी प्लांट जंगल जैसा हरा भरा घना हो जाए, तो उसके लिए कुछ चीज़ों का आपको ध्यान देना होगा। तो जो सबसे पहली चीज़ है कि जब भी आप मनी प्लांट के पौधे को लगाएं, तो कम से कम 10 इंच के गमले में और मिट्टी के गमले में ही लगाएं। दूसरी चीज़, इसके लिए मिट्टी जब तैयार करें तो वेल ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए, पानी बिल्कुल भी मिट्टी में नहीं रुकना चाहिए। तीसरी चीज़, पौधे को अच्छी ग्रोथ करने के लिए मॉस